हेलो जय जैन, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त निखिल जैन। अभी हम हमारे नए सीजन के लिए पूरी तरह से रेडी हैं। आगे आने वाले गर्मी के मौसम में इस बार गर्मी बहुत पिक पार होने वाली है। गर्मी का मौसम बहुत ज़्यादा टफ होने वाला है। बढ़ती हुई गर्मी को देखते हुए राजन इलेक्ट्रॉनिक्स जो है हर साल की तरह फोगर के अंदर पूरी कंप्लीट नई रेंज लेकर आया है, जिसके अंदर कंप्लीटली इम्पोर्टेड हेवी नोजल जो 50-50 पीस की पैकिंग में आती है हमारे पास में फुल स्टॉक अवेलेबल है। आपको जितनी क्वांटिटी चाहिए काफी बढ़िया और अच्छे प्राइस में मिल जाएगी। नोजल कंप्लीटली हेवी है और अच्छा फॉग देने वाली है और इजीली चॉक नहीं होने वाली है। नोजल कंप्लीटली इम्पोर्टेड है। काफी बढ़िया प्राइसिंग के पास में हमारे पास में फोगर की नोजल अवेलेबल है। इसी के साथ में हम काफी टाइम से एक प्रॉब्लम फेस कर रहे थे। हमारे जितने भी टेक्नीशियंस भाई जो हैं, जो फोगर किट जो लेते हैं कंप्लीटली वो पूरी असेंबल्ड करना पड़ती है उनको। उसके अंदर बाउल अलग आता है, प्लेट अलग आता है, टाइमर अलग आता है। कई बार होता है कि हम कस्टमर को डायरेक्ट देना चाहते हैं पर हम दे नहीं पाते क्योंकि उसको रेडी करना होता है, उसको असेंबल्ड करना होता है। इसी प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के लिए राजन इलेक्ट्रॉनिक्स नया फोगर सिस्टम लेकर आया है जो कि बहुत ही कॉम्पैक्ट साइज के अंदर है। कंप्लीट बॉक्स पैकिंग के साथ में आएगा। 10 नोजल का सिस्टम मिलेगा, इसमें 20 नोजल का मिलेगा, 30 नोजल का मिलेगा और आपकी ज़्यादा रिक्वायरमेंट हो तो वहाँ के हिसाब से अलग से असेंबल्ड भी किया जा सकता है। इसके अंदर हमारा जो कॉम्पैक्ट सिस्टम जो है काफ़ी ही बढ़िया सिस्टम है ये, जो कि कंप्लीट रेडी टू यूज़ कंडीशन में आता है, जिसके अंदर हम 70 फीट का पाइप साथ में देते हैं, जिसके अंदर हमारी फिटिंग पूरी कंप्लीटली आती है। फिटिंग्स के अंदर हम जो है कंप्लीटली डीएनटी कंपनी का ही फिटिंग यूज करते हैं। जो फिटिंग्स जो जिसमें मोस्टली लीकेजेस के इश्यूज जो आते हैं वो नॉर्मली अगर आप नॉर्मल फिटिंग्स लेते हो तो उसमें लीकेज के इश्यू आते हैं। इसमें कंप्लीटली डीएनटी कंपनी की फिटिंग्स आने वाली है। साथ में आपके जितनी भी आप फोगर सिस्टम आप जब लगाते हो तो बांधने के लिए हमको कई बार जुगाड़ करना पड़ता है, तो सभी के लिए ऊपर फिक्स करने के लिए टाई आती है जिसमें आपका पाइप फ्लक्चुएट नहीं करता है और आवाज़ नहीं होती है। इसी के साथ में स्क्रू, राउल, प्लग, टोटल A to Z सारी चीज़ें आएगी इसके अंदर हमारी। एक हमारे टेक्नीशियंस का बहुत बड़ा इशू था कि सिस्टम के अंदर बाउल लगाना पड़ता है। बाउल के अंदर एयर का इशू आता है। एयर का इशू होने के कारण कई बार ऐसी कंडीशन होती है जहाँ पर नल नहीं होता है, तो वहाँ पर फोगर सिस्टम के लिए नीचे से पानी को सेक्शन लेना पड़ता है। तो ऐसे में अगर एयर आ जाती है तो हमारा सिस्टम काम नहीं करता है। तो हमने इसके सॉल्यूशन के लिए कंप्लीटली हमने एक नीचे सेडिमेंट फिल्टर लगाया हुआ है जो कि जितने भी डस्ट पार्टिकल्स है उसको रोक लेता है और फोगर की नोजल को चौक नहीं होने देता है। और यह बहुत ही फ्रेंडली और इजी टू यूज और इजी टू चेंज कंडीशन में आता है। अगर कभी भी इनलाइन चौक होती है तो बस के इनलाइन को इजी वे में निकालना है, नई इनलाइन लगाना है और पाइप को पुश करना है। यह बाउल में लगने वाले पीपी फिल्टर के रिप्लेसमेंट की जगह बहुत कंफर्टेबली यूज होता है और आपने किसी एंड ऑफ कस्टमर को दिया है जो आपकी लोकेशन से 20, 25, 50, 100 किलोमीटर दूर है, तो आपको केवल पीपी फिल्टर चेंज करने के लिए जाना नहीं पड़ता है। आप बस केवल उसको इनलाइन फॉरवर्ड कर दो, उसको बता दो कि इस तरीके से चेंज करना है। कस्टमर एक बार सेल्फ खुद चेंज कर लेगा और नेक्स्ट टाइम से आपको परेशान नहीं करेगा कि 50 किलोमीटर दूर आ जाओ, 20 किलोमीटर दूर आ जाओ चेंज करने के लिए। साथ में हमारा डिस्प्ले टाइमर भी आएगा इसके अंदर। इसको आप 1 सेकंड से लेके 999 मिनट तक आप ऑटोमेटिक कट ऑफ और ऑटोमेटिक स्विच ऑन में आप इसको सेट कर सकते हैं। पंप काफी हेवी कंडीशन का आता है। पंप में और पावर सप्लाई में 1 साल की कंप्लीटली हम रिप्लेसमेंट गारंटी देते हैं। साथ ही बॉडी जो आती है पूरी प्लास्टिक की होती है। ABS प्लास्टिक के अंदर प्लेट आती है तो जिसमें करंट वरंट के इश्यूज बहुत ना के बराबर हो जाते हैं। कई बार होता है कि मेटल की प्लेट होती है और मोस्टली फोगर सिस्टम हमारा गांव की कंडीशन में तबेलों में जहाँ जानवर बांधते हैं वहां पर होता है। वहां पर नमी के कारण प्लेट्स में इश्यूज आते हैं, प्लेट खराब हो जाती है, सड़ जाती है। वो समस्या इसमें नहीं आने वाली है। आगे आने वाला सीजन होटल्स के लिए, रेस्टोरेंट्स के लिए, ओपन गार्डन्स के लिए, ओपन जो खुले में जो दुकानें लगी हुई है, बहुत सारी जगह मल्टीपल यूटिलिटीज है। आप जहां पर चाहे आप वहां पर सिस्टम को इजी वे में प्लग एंड प्ले कर सकते हैं। वो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट एक्सेल प्योर फोगर सिस्टम के साथ में आएगा। आपको केवल सेल करना है, पैकिंग करने का इशू, फिटिंग करने का इशू इसमें कुछ भी नहीं है। इवन इसके साथ में पाइप कटर भी आता है। अगर आप किसी कस्टमर को देते हो उसको सेल्फली उसको फिट करना है
तो इवन पाइप कटर भी साथ में है ताकि कस्टमर को पाइप काटने में और इंस्टॉलेशन करने में दिक्कत नहीं हो। आपको फोकस सिस्टम की रिक्वायरमेंट है तो काफी बढ़िया प्राइसिंग में और काफी बेस्ट प्राइसिंग में राजेंद्र इलेक्ट्रॉनिक्स पर फोकस सिस्टम अवेलेबल है। तो आज ही अपना ऑर्डर बुक कीजिए और जो करंट सिचुएशन में जो प्राइसिंग का बहुत बड़ा फ्लक्चुएशन आ रहा है उससे बचने के लिए आज की डेट में ऑर्डर प्लेस करें और पुराने रेट्स का फायदा ले सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग राजेंद्र इलेक्ट्रॉनिक्स। धन्यवाद।